क्या आप जानते हैं कि अमेज़न जंगल को लोग धरती का हरा नर्क क्यों कहते हैं? ये जंगल इतना रहस्यमयी है कि यहाँ कदम रखते ही इंसान खुद को किसी दूसरी दुनिया में पाता है। पेड़ इतने ऊंचे और घने हैं कि ऐसा लगता है मानो आसमान ही गायब हो गया हो। दिन में भी यहाँ अंधेरा रहता है और रात का तो नाम मत लो। हर तरफ अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती हैं। अमेज़न की नदियों में ऐसे जानवर तैरते हैं जो इंसान को चंद सेकंड में टुकड़ों में बांट सकते हैं, और जमीन पर हर झाड़ी के पीछे छुपा हो सकता है जहरीला सांप या फिर कोई खतरनाक जानवर जिसके बारे में आपको पता भी नहीं होगा। वैज्ञानिक कहते हैं कि अमेज़न के 60% से भी ज्यादा हिस्से को आज तक इंसानी नजर ने छुआ तक नहीं है। यानी वहां ऐसे जीव और रहस्य छुपे हैं जिनके बारे में हम कल्पना भी नहीं कर सकते। और यही वजह है कि अमेज़न जंगल को पूरी तरह एक्सप्लोर करना आज भी इंसानों के लिए एक नामुमकिन मिशन बना हुआ है।